अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय चैनल महक्स होम रेमेडीज़। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, मौसम के पेश नज़र नज़ला, ज़ुकाम और ख़ास तौर से खांसी बहुत ही आम है। आजकल जो मौसम है इसमें ज़्यादातर लोगों को खुश्क खांसी हो रही है, बल्कि यूँ कह लें कि खांसी का वायरल फैला हुआ है। लिहाजा इस मौसम में किस तरह से हम मुफीद और फ़ायदेमंद रेमेडीज़ की बदौलत मौसमी और वायरल खांसी से छुटकारा हासिल कर सकते हैं, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। इसके लिए आपको सिर्फ 2 चीज़ें दरकार हैं। 1 अदद सेब दरमियाने साइज़ का ले लें और 30 से 40 अदद लौंगे ले लें, जो हम आम तौर पर गरम मसाले में इस्तेमाल करते हैं। सेब आप पहले धो लें और खुश्क करके आपने अब करना क्या है, इस सेब में सारी लौंगे इस तरह से पिरो दें। आसानी से पिरोई जाएंगी, आप देख सकते हैं जिस तरह से मैंने पिरोई हुई है। अब ये सेब 3 से 4 दिनों के लिए ऐसी जगह पर लटका दें जहां हवा का गुज़र हो, यानी हवा पास होती है। 3 से 4 दिनों के बाद जब आप इसे उतारेंगी तो आप देखेंगी कि लौंगे फूल चुकी हैं। तमाम तर लौंगे उतार लें और सेब आप ट्रैश कर दें, यानी ज़ाया कर दें। ये सूख चुका होगा। अब इन लौंगों को आपने हल्का सा भूनना है, हल्का सा इसे सौते कर लें। जब ठंडा हो जाए तो इसको पीस लें और पाउडर बना लें। अब आपने 1 चम्मच शहद लेना है और इसके ऊपर इसे हल्का सा 1 चुटकी छिड़क कर खाएं। सिर्फ 2 दफ़ा के इस्तेमाल से ही आपकी खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। चाहे तो बकिया पाउडर आप किसी भी बॉटल में प्रिज़र्व कर सकते हैं। बेहतरीन और फ़ायदेमंद आज़मूदा नुस्खा है और इसका बनाना उससे भी ज़्यादा आसान है। बनाकर ज़रूर आज़माइएगा, बहुत अच्छा रेमेडी है। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। लाइक और शेयर ज़रूर करें। मज़ीद मालूमात के लिए प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें। अपना बहुत ख़याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।